बड़े ध्यान से चलो। गाइस, आपको एक बात बोलना चाहता हूँ, जब भी पहाड़ों में आओ ना, सुथड़ू लगा के आओ। सबसे बढ़िया स्ट्रेचेबल और बढ़िया जीन की पैंट लगाएंगे ना, कोई फायदा नहीं है, ना चढ़ी जाएगा ना उतरी जाएगा। सुथड़ू होता है सबसे बढ़िया। यहाँ से चिड़ी नीचे को, वहाँ से उपड़ी ऊपर को, सबसे बढ़िया। तो इसलिए सुथड़ू लगाओ, सुथड़ू सबसे बेस्ट।